अगर हंसी नहीं आई तो कमेंट में नंबर दे दो, रिचार्ज कर दूंगा। एक दिन टीचर क्लास में बच्चों से बोले, बच्चों आज मैं तुमसे एक सवाल पूछूंगा और हर सवाल का जवाब हाँ या ना में देना होगा, झूठ बिल्कुल नहीं चलेगा। सभी बच्चे बोले, ठीक है सर। टीचर ने पूछा, क्या तुम सब रोज होमवर्क करते हो? बच्चों ने कहा हाँ। फिर टीचर बोले, देखो कितना आसान है, हर सवाल का जवाब हाँ या ना में देना। तभी नितिन बोला, सर हर सवाल का जवाब हाँ या ना में देना आसान नहीं है। टीचर बोले, दे सकते हैं हर सवाल का जवाब हाँ या ना में। नितिन बोला, तो फिर आप मेरा एक सवाल का जवाब दीजिए, सिर्फ हाँ या ना में। टीचर बोले, ठीक है पूछो। नितिन बोला, सर आपने झूठ बोलना छोड़ दिया क्या? टीचर बोले, अबे साले ये कौन सा सवाल है? नितिन बोला। आगे नितिन क्या बोला वो सुनकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, लेकिन उससे पहले सेलिब्रिटीज को तो हर कोई लाइक कर देता है। आज अपनी माँ के लिए कितने लोग लाइक सब्सक्राइब करते हैं? और आपके लिए एक प्यारा सा चैलेंज है, कमेंट में आंख बंद करके माँ लिखो, देखते हैं कितने लोग बिना देखे माँ लिख पाते हैं। फिर नितिन बोला, सर क्योंकि पिछले हफ्ते आपने कहा था होमवर्क नहीं करने पर कुछ नहीं करूंगा, और फिर आपने क्या किया था याद है?